देख रहे हैं नेटवर्क भारत। शंभू कुमार गोस्वामी के साथ भागलपुर बिहार कृषि विश्वविद्यालय अपनी स्थापना दिवस मना रहा है। इस अवसर पर आयोजित 2 दिवसीय सम्मेलन कृषि खाद्य प्रणालियों के परिवर्तन में जमीनी स्तर पर नवाचार और नवप्रवर्तक का आज समापन हो गया। इस अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में बिहार सरकार के माननीय मंत्री ग्रामीण विकास श्री श्रवण कुमार ने हिस्सा लिया। समापन समारोह के शुरू होने से पूर्व माननीय मंत्री ने वृक्षारोपण किया एवं लैंग्वेज लैब का उद्घाटन किया। माननीय मंत्री ने नवाचारी किसानों द्वारा लगाए गए स्टॉल का भ्रमण किया एवं कृषि और इससे संबंधित उद्यम के लिए किए गए कई तरह के नवाचारों का अवलोकन किया। समापन समारोह की शुरुआत राष्ट्रगान से हुआ। इस समारोह में अन्य अतिथि के तौर पर गोपालपुर के माननीय विधायक श्री नरेंद्र कुमार नीरज, पीरपैंती के माननीय विधायक श्री लालन कुमार, सुल्तानगंज के माननीय विधायक ललित नारायण मंडल, माननीय विधान पार्षद डॉ एन के यादव के अलावा अन्य गण्यमान्य अतिथियों ने हिस्सा लिया। सभी माननीय अतिथियों को पुष्पगुच्छ और प्रतीक चिन्ह देकर माननीय कुलपति डॉ डी.आर. सिंह ने स्वागत किया। अपने अध्यक्षीय भाषण में माननीय कुलपति ने विश्वविद्यालय के 15वीं स्थापना दिवस पर सभी वैज्ञानिकों और कर्मियों को बधाई दिया। साथ ही विश्वविद्यालय के उत्थान में पूर्व के सभी कुलपतियों के योगदानों की सराहना की। विशेषकर उन्होंने प्रथम कुलपति डॉ मेवालाल चौधरी को याद किया और कहा कि विश्वविद्यालय की स्थापना और इस विशाल संरचना के पीछे कोई एक व्यक्ति प्रथम कुलपति डॉ मेवालाल चौधरी ही है। इसके साथ ही माननीय कुलपति ने विश्वविद्यालय को अस्तित्व में लाने से लेकर इस ऊंचाई पर पहुंचाने के लिए बिहार के माननीय मुख्यमंत्री का आभार जताया। उन्होंने विश्वविद्यालय की उपलब्धियों को देश और दुनिया में पहुंचाने के लिए पत्रकारों और मीडिया कर्मियों का भी आभार जताया। माननीय कुलपति ने विश्वविद्यालय की प्रगति पर प्रकाश डालते हुए कहा कि बीएयू ने पिछले 16 से 18 माह के भीतर ही 14 पेटेंट हासिल किया है, जो कि अपने आप में गर्व का विषय है। उन्होंने कहा कि विश्वविद्यालय ने रोजगार सृजन में विशेष योगदान दे रहा है। यहाँ से उत्तीर्ण विद्यार्थी तुरंत बेहतर रोजगार पा रहे हैं। वहीं युवाओं को स्वावलंबी बनाकर भी विश्वविद्यालय निरंतर रोजगार सृजन कर रहा है। इस प्रकार विश्वविद्यालय नौकरी खोजने की मानसिकता से उबार कर युवाओं को नौकरी देने वाले स्थिति तक खड़ा कर रहा है। उन्होंने बागवानी के क्षेत्र में पूरे देश में सबौर के योगदानों की चर्चा की। उन्होंने कहा कि बिहार के किस जिले में कौन सी खेती उपयुक्त रूप से हो सकती है, इसका पूरा डाटा बीएयू के पास है और इसके अनुरूप ही नई किस्मों को विकसित किया जा रहा है। माननीय ग्रामीण विकास मंत्री श्री श्रवण कुमार ने कहा कि विश्वविद्यालय की शोध, शिक्षा और प्रसार गतिविधियों से आज पूरा राज्य लाभान्वित हो रहा है। उन्होंने विश्वविद्यालय द्वारा किसानों में नवाचार को प्रोत्साहन देने की कार्यों की सराहना की। पीरपैंती के माननीय विधायक श्री ललन कुमार प्राकृतिक और जैविक खेती में नवाचार और उद्यम के अवसरों पर प्रकाश डाला। साथ ही उन्होंने भागलपुर के आसपास की क्षेत्रों में आर्सेनिक और फ्लोराइड के बढ़ते प्रभाव पर ध्यान दिलाया और इससे निपटने के उपाय खोजने का सुझाव दिया। उन्होंने भागलपुर और खासकर पीरपैंती में रोड, रेल, बिजली उत्पादन केंद्र और अन्य प्रस्तावित योजनाओं को लेकर खुशी व्यक्त किया और कहा कि अब सिर्फ फूड पार्क की आवश्यकता है, जिससे किसानों को अपना फल और सब्जियों को प्रसंस्करण करने में मदद मिलेगी। गोपालपुर के माननीय विधायक श्री नरेंद्र कुमार नीरज ने कहा, किसान आगे बढ़ेगा तो पूरा समाज, राज्य और देश आगे बढ़ेगा। स्थापना दिवस पर पहुंचे हुए थे, क्या कहेंगे? कृषि विश्वविद्यालय सबौर के स्थापना 15वें स्थापना दिवस के अवसर पर मैं यहाँ के वीसी साहब को, यहाँ के सभी शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारियों को, छात्र और छात्राओं को और राज्य भर नहीं बल्कि देश भर से आए हुए किसानों को बधाई और शुभकामना देने के लिए आया था कि उत्तरोत्तर लगातार कृषि विश्वविद्यालय विकास कर रहा है, नए क्षेत्रों में रिसर्च कर रहा है, नई तकनीकी से चीज़ों को निकाल रहे हैं
और उत्तम कैसे खेती हो, बीज उत्तम कैसे हो, कम समय वाले बीज कैसे हो, मौसम अनुकूल खेती कैसे हो, उन सब विषयों पर चर्चा हुई है। और इस क्षेत्र में लगातार पुरस्कार कर रहे हैं। कई क्षेत्रों में तो इनको राष्ट्रीय स्तर पर पुरस्कार भी इस विश्वविद्यालय को मिला है। तो गर्व है हमें ऐसे विश्वविद्यालय पर, गर्व है यहाँ के वैज्ञानिकों पर, गर्व है यहाँ के वीसी पर, गर्व है यहाँ के छात्र और छात्राओं और यहाँ के सभी शिक्षक और शिक्षिकाओं पर कि जिन्होंने बेहतर काम करके इस विद्यालय का इस कृषि विश्वविद्यालय का नाम रोशन किया है और भी आगे बढ़ाएं, यही शुभकामना देने के लिए।